बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। ग्रीन ट्रैक्टर जीतने वालों की लिस्ट रिलीज़ कर दी गई है और ये ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम जो वज़ीर आला पंजाब मरज़ी नवाज़ साहबा ने शुरू की हुई है, इसके अंदर आपको काफ़ी सारे फ़ायदे मिलते हैं इस स्कीम के अंदर। अब ये स्कीम क्या है और कैसे जो इंसान आप चेक कर सकते हैं कि लिस्ट के अंदर आपका नाम आया है या नहीं आया। अब बेसिकली जो हमारे पंजाब के किसान हज़रात हैं, उनके लिए एक ज़बरदस्त स्कीम शुरू की थी वज़ीर आला पंजाब मरज़ी नवाज़ साहबा ने। तो इसके अंदर जो हमारे किसान हज़रात हैं उनको ग्रीन ट्रैक्टर दिया जाता है और उनको सब्सिडी दी जाती है ग्रीन ट्रैक्टर के अंदर। तो आपने अगर अप्लाई किया हुआ है और इस स्कीम के अंदर तो आपने किस तरह चेक करना है आपका नाम इस लिस्ट के अंदर आया है या नहीं आया, तो मुकम्मल आपको मालूमात इस वीडियो के अंदर दूँगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को आपने ने अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन कर दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं जो ग्रीन ट्रैक्टर है ये स्कीम क्या है? ये स्कीम बेसिकली पंजाब के जो किसान हैं उनकी मदद के लिए और उनकी ज़राअत के अंदर जो अहम चीज़ है वो ट्रैक्टर होता है। वो आसान बनाने के लिए ये प्रोग्राम शुरू हुआ था और आगे भी इसके फेजेज़ आएँगे। तो अगर आपने अप्लाई किया और आपको नहीं मिला अभी तक तो आप लिस्ट के अंदर नाम चेक कर सकते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है कि जो हमारे किसान हज़रात हैं उनको सब्सिडी दी जाती है जो किसानों के लिए गवर्नमेंट की तरफ से और फिर उनको लकी ड्रा के ज़रिए से जो है ना उनको स्कीम के अंदर फ़ायदा मिलता है और वो ट्रैक्टर हासिल करते हैं। तो आप किस तरह चेक कर सकते हैं जो विनर्स हैं वो किस तरह चेक कर सकते हैं? तो सबसे पहले आपको मैं स्टेप बता देता हूँ आपने किस तरह चेक करना है। तो आपने पंजाब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वेबसाइट के ऊपर आपने जाना है। अब ये आप सर्च करेंगे पंजाब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, आप सर्च करेंगे गूगल पर तो आपको फर्स्ट में वेबसाइट मिल जाएगी। आपने उस वेबसाइट के ऊपर जाना है और उसके ऊपर जाकर आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर आपने डालना है। आपने बीच में कोई डैश वगैरह या स्पेस वगैरह नहीं देनी, सिर्फ़ आपने नंबर डालना है और उसके बाद चेक रिज़ल्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है और उसके बाद आपका नाम अगर विनर लिस्ट में आया होगा तो वो आपके सामने शो हो जाएगा। अब ये तरीकाकार आप इस तरह चेक कर सकते हैं आपका नाम अगर आया है या नहीं आया। आपका नाम आ जाता है तो फिर आपको किस तरह जो है ना आप ट्रैक्टर हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसके जो फ़ायदे हैं उनके बारे में हम बता देते हैं। तो सीएम पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम जो है ये वज़ीर आला पंजाब मरज़ी नवाज़ साहब ने शुरू की है और ये जो पंजाब के जो किसान हैं जिनके पास शनाख्ती कार्ड है उनके लिए और इसके अंदर 50% सब्सिडी जो है ना दी जाती है और वो ट्रैक्टर हासिल करते हैं और लकी ड्रा के ज़रिए से ये ट्रैक्टर मिलते हैं। और जो रिज़ल्ट होता है वो आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं इस स्कीम के अंदर। बात करते हैं इस स्कीम के अंदर जो हमारे जो किसान हज़रात हैं यानी ख़ास तौर पर जो छोटे किसान हज़रात हैं, उनको टारगेट किया गया है, उनके लिए आसानियाँ की गई हैं और इस तरह उनकी जो फ़ार्मिंग है यानी जो ज़राअत है उसके अंदर उनको और जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करने के लिए उनकी मदद की जाती है, जो छोटे किसान हज़रात हैं। तो अब बात करते हैं अगर आपने चेक किया है और आपका नाम नहीं आया तो आप इस महीने के अंदर या नवंबर के महीने के अंदर आपने रोज़ाना की बुनियाद पर आपने बस शनाख्ती कार्ड नंबर डालना है और आपने चेक करते जाना है। जैसे ही रिज़ल्ट आ जाता है, अगर रिज़ल्ट नहीं आता तो आप अगले दिन चेक करें, आप जो है ना चेक कर सकते हैं और आपका नाम आया है या नहीं आया। इसके अलावा अगर आपको कोई मसला आता है जैसे कि जो है ना वेबसाइट ओपन नहीं हो रही तो आप थोड़ी देर ठहर के आपने ओपन करना है और इसके अलावा अगर आपको कोई और मसला आता है तो आपने अच्छी तरह ये चेक करना है कि आपका जो शनाख्ती कार्ड नंबर है वो आपने सही तरह से वेबसाइट के ऊपर डाला है या नहीं आया। और उसके अलावा आप जो है ना अगर वेबसाइट ओपन नहीं होती सर्वर बाज़ औक़ात ये होता है कि ज़्यादा ट्रैफ़िक जब जाती है यानी ज़्यादा लोग उस वेबसाइट के ऊपर जाते हैं तो वो वेबसाइट लोड होने में मसला करती है, वो लोड नहीं होती। तो आपने कुछ देर ठहर कर आपने वेबसाइट के ऊपर जाना है और वेबसाइट को ओपन करना है। इसका एक और हल मैं आपको ये बता देता हूँ कि जैसे आम तौर पर अगर वेबसाइट ओपन नहीं हो रही तो उसका एक मसला ये होता है कि ज़्यादा लोग उस वेबसाइट के ऊपर जा रहे होते हैं। तो आपने क्या करना है कि आपने उस टाइम पर चेक करना है जिस टाइम पर आम तौर पर ज़्यादातर लोग इस्तेमाल नहीं करते, यानी ख़ास तौर पर जैसे सुबह का वक़्त हो गया या रात का किसी यानी 12 बजे के बाद आप चेक कर सकते हैं, 11-12 बजे के बाद जिस टाइम लोग सो जाते हैं, सुबह के टाइम आप वेबसाइट को ओपन करें, इंशाल्लाह आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी और आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो आखिर में बात करते हैं कि ये जो विनर हैं उनको किस तरह जो है ना ट्रैक्टर मिलेगा। तो अभी तो नाम ये लिस्ट जारी हुई है, इसके अंदर आप अपना नाम चेक करना है। जब आपका नाम आ जाता है, तो आपने फिर आपको जैसे ही आपका नाम आता है, तो उसके बाद अगला जो मरहला आएगा वो है कि ट्रैक्टर जो स्कीम है उनकी तक़सीम का मरहला आएगा। तो उसके लिए जो है ना गवर्नमेंट खुद अनाउंस करेगी, खुद वो ऐलान करेगी कि कब जो ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम है उसके अंदर जो जिनका ये ट्रैक्टर निकला है
तो उनको वो कब मिलेगा इसकी तारीख गवर्नमेंट खुद जो है ना वो बताएगी। फिर एक तकरीब के अंदर जो है ना तकरीब के ज़रिए से जो किसान हज़रात हैं उनको ट्रैक्टर दिए जाएँगे। तो इसके अलावा अगर आपको कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और इसके अलावा आप जो है ना जो ग्रीन ट्रैक्टर वेबसाइट पर आप जाएँगे तो वहाँ पर आपको हेल्पलाइन नंबर मिल जाएगा। वहाँ पर भी आप राब्ता करके आप मज़ीद मालूमात ले सकते हैं। तो इसके अलावा अगर आपको कोई सवाल हो तो आपने कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और वीडियो को लाइक आप लाज़मी करें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफ़िकेशन कर दें, ताकि हर वीडियो की नोटिफ़िकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।